वेलकम बैक। सुब्रत सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। देखिए, ये है Redmi Note 9 Pro Max। छत से गिर जाने पर फ़ोन का क्या हाल है, एकदम टूट गया है, बैंड हो चुका है। देखिए क्या हाल है। निचले हिस्से ठीक है, बट ऊपरी का जो हिस्सा है वो बैंड हो चुका है, तो इसको रेस्क्यू करना पड़ेगा। वीडियो को फुल वॉच कीजिए। वीडियो थोड़ा लंबा है, जितना ज़्यादा हो सके वॉच कीजिए, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। Redmi Note 9 Pro Max रेस्क्यू करेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए।
फ़ोन का जो बैक पैनल है रेडमी का नहीं मिला तो हम पोको का ही काम चला लिया। ठीक है, देखिए अगर रेडमी अवेलेबल होता तो हम रेडमी का बैक पैनल लगाते, बट नहीं था तो हम पोको का बैक पैनल इंस्टॉल कर दिया। मेरा ये कंटेंट आपको थोड़ा सा भी काम में आए, हमें लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है दोस्तों, हैव ए ग्रेट डे, थैंक यू।